और जिन बच्चों को खांसी बहुत ज़्यादा आती है, जो छोटे में बच्चों को जिनको खांसी अक्सर आने लगती है इन सर्दियों के मौसम में, खांसी जुकाम होना, तो उनके लिए क्या है कि आप बिल्कुल सिंपल सा नुस्खा है, वो है कि लौंग को आप लेंगे, लौंग को लेकर और उसको थोड़ा सा गैस में भूंज लेंगे या तवे में भूंज लेंगे। इसके बाद जब अच्छे से वो भून जाए तो इसके पश्चात, उसको भूनने के पश्चात आग में जब भूंज लेंगे तो उसके पश्चात उसका बढ़िया अच्छे से उसको कूट कर मसाला बना लें, पाउडर बना लें पाउडर के फॉर्म में। इसके पश्चात उस थोड़ा सा शहद मिलाएं और बच्चे को चटा दें। 3 से 4 बार दिन में 3 बार आप अगर ये प्रयोग देंगे तो उससे खांसी का बहुत आरामदायक होता है और उससे क्या है खांसी भी उनकी ठीक हो जाती है। तो इसमें सिंपल है, आप लौंग को भूंजिए और उसका पाउडर बनाइए और उसमें 1 से 2 लौंग, ज़्यादा नहीं, बस। नमस्कार।